आप इस बात को नोट कर लीजिए कि ये निगेटिविटी जैसे अभिसार शर्मा ये पूरा प्रो कांग्रेसी है। रवीश कुमार ये प्रो कांग्रेसी है। अगर रवीश कुमार का एक भी वीडियो दिखा दिए 2014 के पहले का जो सरकार पर उंगली उठाता हो, मैं ये बातें वापस ले लूंगा, मैं वीडियो डिलीट भी कर दूंगा। लेकिन उसका एक भी वीडियो दिखा दीजिए। अभिसार शर्मा का एनडीटीवी में रवीश कुमार होता था और उसका वार्षिक जो प्रोग्राम होता था एनडीटीवी का वो राष्ट्रपति भवन में होता था। सभी मंत्री आना जाना राष्ट्रपति भवन में कराता था। वो डिसाइड करता कौन मंत्री बनेगा कौन नहीं बनेगा, वो रवीश कुमार है। रवीश कुमार का एक भी वीडियो आप हमको दिखा दीजिए 2014 के पहले जो सरकार के खिलाफ बोला हो, एक भी वीडियो डाल दीजिए। 2003 से वो पॉलिटिक्स में मीडिया में है। 2004 में वाजपेयी जी हारे, 2004 से 2014 तक मनमोहन सिंह सरकार थे। उसका एक भी वीडियो दिखा दीजिए वो जो बोला हो कांग्रेस के खिलाफ, वो प्रो कांग्रेसी है। दीपक शर्मा